सो गाइज, अगर आपने न्यू बाइक ली हो और जो कि हॉर्नेट या फिर कोई भी न्यू बाइक हो जिससे चलाते वक्त या फिर सस्पेंशन से या फ्रेम से आवाज़ आता है ना, जैसे कि मैं अपलोड कर रहा हूँ ये वीडियो, ये देख लो पहले। जोड़े तो इसके लिए आप सर्विस सेंटर पे जाते हो ना, तो सर्विस सेंटर वाला क्या करता है, ये फ्रेम का जो ये नट होता है ना, ये निकालता है और उसमें ल्यूब करता है। जैसे देख लो मेरे इसमें भी किया है, बट फिर भी अगर आवाज़ आती है ना, तो फिर होता है क्या होता है, देखो ये जो शॉकर है ना, ये इसको जूम करता हूँ मैं, ये देख लो शॉकर का ये जो पोर्शन है ना, जो जॉइंट है, वहाँ पे आपको PW40 डालना है और उस तरफ भी डालना है। अच्छे से डाल लो, पूरे शॉकर में डालना मत, ख़राब हो जाएगा। तो ये डाल लो, थोड़ा देर रखो, चलाओ और फिर से एक बार डाल देना, तो आपका वो प्रॉब्लम है नॉइज़ जो आता है ना प्रॉब्लम, वो सॉल्व हो जाएगा।